The chapter name is Solution. Solutions. In CBSE and HS board, it is known as solutions. In many ISC board, they name it as relative molecular mass and mole. In short, it is also known as RMM. ये है क्या? What is actually solution chapter? What do you mean by solution? We have already have an idea about solution because we have done volumetric and we have little bit idea that what is solution. What is solutions? थोड़ा सा एक मिनट के लिए नॉलेज गेन कर लेते हैं. Solvent or in a simple manner, solute, if dissolved in solvent, it is known as solution. In many book it is written as solute in solvent. Okay, solute in solvent also mean it will make solution. ये solution chapters में है क्या? Solution chapter basically क्या consist करता है? Solution chapter has actually been divided into three major portion. ठीक है, वो तीन major portion क्या है, हम उस चीज में आते हैं. ठीक है, सबसे पहले आपका ये डिवाइड किया गया है एक्सप्रेसिंग द कॉन्सेंट्रेशंस. ठीक है, आइए हम लोग पहले सॉल्यूशन चैप्टर का और आरएमएम. व्हाट सॉल्यूशंस? फर्स्ट ये एक्सप्रेस किया गया है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ then it is expressed in colligative properties. And the last part it is expressed Van 't Hoff factor. Van 't Hoff factor I. क्या बोलते हैं? वेंट ऑफ फैक्टर का आई. तो वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, फर्स्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट डू मीन बाय कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन. देन आफ्टर अंडरस्टैंडिंग दिस थिंग वी हैव टू कम टू द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी विच इज अ बिग नॉलेजेबल थिंग विच वी हैव टू अंडरस्टैंड. एंड देन आफ्टर डूइंग दिस टू वी विल अप्लाई दिस फंडामेंटल इन वेंट ऑफ फैक्टर. इज इट ओके? सो दैट मीन सॉल्यूशंस, वी नो व्हाट इज सॉल्यूशन, वी डोंट वॉन्ट टू डिस्कस एनी मोर फर्दर अबाउट इट. ओके, सॉलिड डिजॉल्व इन सॉल्वेंट इज नोन एज सॉल्यूशन. सॉल्यूशन chapter has been divided into three part: concentration of solution, colligative properties, Van 't Hoff factor. First we are going to start from the concentration of solutions. Okay, what do you mean by concentration of solutions? Theek hai, methods of expressing concentration of solution. Method of expressing concentration of solutions. What method are there? सबसे पहला method में हम लोग आते हैं. The first method which we'll deal with is known as mass percentage. Very easy. सबसे पहले हम लोग मास परसेंटेज के बारे में समझेंगे, फिर उसके बाद एक एक करके जितना मेथड ऑफ एक्सप्रेशन है कॉन्सेंट्रेशन का. व्हाट इज कॉन्सेंट्रेशन? कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है सॉल्वेंट में. द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन सॉल्वेंट इज नोन एज कॉन्सेंट्रेशन. ठीक है, इसको डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में एक्सप्रेस किया गया, कभी मोल में कभी मास में, एक एक करके देखते हैं. इफ यू डोंट नो एनीथिंग अबाउट केमिस्ट्री, नो नीड टू वरी, जस्ट आप सिर्फ स्क्रीन देखते जाओ और कॉपी मत करो, सिर्फ देखो हम लोग क्या कर रहे हैं. व्हाट वी आर गोइंग टू डू? व्हाट इज मास परसेंटेज? Definition of mass percentage, it is the amount of solute in grams present in 100 gram of solution.
It is the amount of solute in grams present in 100 gram of solution, nothing. What is mass percentage? What is percentage? Percentage is nothing. Something by total into 100. Something by total into 100. If we are going to calculate the mass percentage of anything, let us consider mass percentage of solute, then what it will be fundamental? Weight of solute by total weight. What will be the total weight? Weight of solution, that is weight of solute plus weight of solvent into 100. This is the mass percentage of solute. Aap bolte nahi, we want to know the mass percentage of solvent. Nothing, as simple as that. Weight of solvent into weight of solution into 100. Or you, after finding the mass of solute, you can subtract it by 100. है ना, यही दो मिला के तो है ये. सो मास परसेंटेज का किसी भी लेवल का सम आता है. देखिए यहाँ पर सम्स आपको शो देखने में लगेगा बहुत टफ सम्स है ये है. आपको किसी भी लेवल का सम्स आता है, आप सिंपल वे में सोचोगे सम्स बहुत इजी हो जाएगा. बहुत इजी, सम इज नॉट एट ऑल टफ. आप एक क्वेश्चन ले सकते हो, हम लोग अब एक क्वेश्चन करते हैं. मास परसेंटेज क्या है, डेफिनेशन वी हैव सीन. मास परसेंटेज का क्या फंडामेंटल है, ये पहला मेथड हम लोग यूज कर रहे हैं एक्सप्रेसिंग कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन. कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, सॉल्यूट कितना प्रेजेंट है. सॉल्यूट मास में ही प्रेजेंट हो सकता है, मोल में भी प्रेजेंट हो सकता है, वॉल्यूम में भी प्रेजेंट हो सकता है. हम लोग अभी किस चीज़ में पढ़ रहे हैं, मास परसेंटेज में. मेथड एक्सप्रेसिंग कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन. व्हाट इज मास परसेंटेज, फॉरगेट अबाउट द मास, फॉरगेट अबाउट द परसेंटेज, फॉरगेट अबाउट द सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट. व्हाट इज परसेंटेज, गिवन बाय टोटल इनटू 100. दैट व्हाट वी आर डूइंग. लेट अस कंसीडर वन क्वेश्चन. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. दिस इज एक्चुअली द एनसीईआरटी क्वेश्चन ऑल्सो. क्वेश्चन नंबर 1. Related to this, what's the question? Calculate the mass percentage of aspirin C9H8O4 in 3CN when 6.5 grams of C9H8O4 is dissolved in 450 grams of CH3CN, that means acetonitrile. क्या calculate करना है? First try to understand the question. This is not at all a tough question. These are a very simple question. You just have to understand the fundamental. What's the question? Calculate a mass percentage of aspirin in acetonitrile. A in B, that means aspirin is solute and acetonitrile is solvent. Okay, nahi bhi malum hai to koi fark nahi. Kiska chahiye mass percentage of aspirin? Mass percentage of aspirin. What is the mass percentage of aspirin? Weight of aspirin. In many book it is written mass of aspirin. Okay, in chemistry mass and weight are the same fundamental. By total weight, how many things are here? Aspirin and acetonitrile. Or kuch hai? Nahi hai. That means total weight will be weight of aspirin plus weight of acetonitrile. Percentage nikalna hai into 100. What is the weight of? What is the weight of? When, what is the weight of aspirin? 6.5. What is the weight of acetonitrile? 450. So total weight kya hai hoga? 6.5 plus 450 into 100. Are you getting my point? This is a simple class 6-7 percentage sum.
The difference is that they have used the big name, aspirin, acetonitrile, this much gram, this much fundamental. So just do the calculation and you'll get the answer 1.42%. Very famous question. Maximum school follow this thing, this question. Clear enough? Calculate the mass percentage of aspirin in acetonitrile when 6.5 gram is dissolved in 450 grams of CH3CN. Okay, we have done the question number 1. Ab hum log question number ek aur question mein enter karenge. ठीक है, समझने के लिए कि आखिर क्वेश्चन का फंडामेंटल में हो क्या रहा है. क्लियर एकदम? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 पॉज करके कॉपी कर सकते हैं. मास परसेंटेज रिलेटेड क्वेश्चन. क्या है क्वेश्चन 2? अ सॉल्यूशन ऑब्टेन्ड बाय मिक्सिंग 300 gram of 25% and 400 gram of 40% solution by mass. Calculate the mass percentage of the resulting solution. क्या question है? Solution obtained by mixing 300 gram of 25% and 400 gram of 40% solution by mass. Calculate a mass percentage of resulting solution. What will be the mass percentage of resulting solution? Forget about the data what is given over there. What will be the mass percentage of resulting solution? Given weight by total weight into 100, they want the mass percentage of resulting solution. Whenever they want the mass percentage of resulting solution, always remember one thing, they want the percentage of solute in solution. They want the percentage of solute in solution. Mass percentage of the resulting solution means the percentage of solute in solution. Is it okay? Now we have to find the weight of solute. What is the weight of solute over here? 25% of 300 grams. That means 25 into 300 by 100. That is 75 gram of solute. 300 gram mein kitna solute hai? 75 gram hai. Ek aur diya hai 40% of 400. 40% of 400 gram. आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं 40 into 400 by 100. That is actually 160. Clear? What we want? We want the percentage of solute in solution. जब दोनों मिक्स कर दिया जा रहा था, मास परसेंटेज क्या है? वो देखना है. That mean weight of solute by weight of solution into 100. Into 100. What is the weight of solute? 75 plus 160. What is the weight of solution? Total weight of the solution 300 plus 400. Yahi hai na solution ka weight. Aap bolega na iske andar solvent bhi hai, solute bhi. Haan, that is the together it will be known as solution.
into 100. So what will be the answer? आप देख सकते हैं 33.5% percentage of the resulting solution means the percentage of solid in the solution. ठीक है. अब बहुत टीचर, ये एक्चुअल मीनिंग होता है, मगर बहुत से स्कूल, बहुत से टीचर लोग बोलते हैं नहीं, यू हैव टू राइट द मास परसेंटेज ऑफ सॉल्वेंट ऑल्सो इन सॉल्यूशन. आप दोनों लिख दो, परसेंटेज ऑफ सॉल्वेंट इन सॉल्यूशन. क्या करेंगे, फॉर्मूला नहीं लगा के 100 माइनस 33.5 परसेंट कितना हो जाएगा, 66.5%. इज इट ओके? एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग दिस? ठीक है, इसे पॉज करके कॉपी कीजिए. यही बेसिक है मास कंसेप्ट, मास परसेंटेज का फंडामेंटल. नो वन मोर क्वेश्चन. 400 ml ऑफ कार्बोनेट डेंसिटी दिस कंटेन 22 g ऑफ सोडियम कार्बोनेट. सॉल्यूशन ऑफ कार्बोनेट, सॉल्यूशन ऑफ कार्बोनेट मतलब कंपाउंड क्या दिया है, सोडियम कार्बोनेट का. इसका मतलब ये किसका सॉल्यूशन है, सोडियम कार्बोनेट का है. व्हाट वी हैव टू फाइंड, व्हाट वी हैव टू फाइंड. ठीक है, क्या दिया है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन और मास परसेंटेज फाइंड करना है. ठीक है, देखते हैं पहले व्हाट डेटा हैज बीन प्रोवाइडेड ओवर 400 ml. डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन, वेट ऑफ 22 g सोडियम कार्बोनेट, दैट मीन दिस इज एक्चुअली द वेट ऑफ सॉल्यूट. ठीक है, कैलकुलेट अ मास परसेंटेज ऑफ सोडियम कार्बोनेट, क्या फाइंड करना है. व्हाट इज द मास परसेंटेज ऑफ सोडियम कार्बोनेट, वेट ऑफ सोडियम कार्बोनेट बाय वेट ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100. ठीक है, व्हाट इज द वेट ऑफ सोडियम कार्बोनेट, 22. व्हाट इज द वेट ऑफ सॉल्यूशन, वेट क्या होता है, क्या होता है बोलिए, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी. वेट ऑफ द सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इनटू डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन. वॉल्यूम कितना है, 400. डेंसिटी कितना है, 1.1, 440 g. सो क्या हो गया, 440 इनटू 100, 5%. इज इट ओके? कभी भी मास परसेंटेज पूछते हैं, हाउ यू विल डू द मास परसेंटेज आई डोंट नो, बट रिमेंबर द गोल्डन रूल, इफ दे आर वांट टू नो द मास परसेंटेज ऑफ एनीथिंग, फाइंड द वेट ऑफ दैट थिंग बाय टोटल वेट इनटू 100. दैट मीन एनी डेटा हैज बीन प्रोवाइडेड ओवर देयर, वी हैव टू कन्वर्ट इट इन वेट फंडामेंटल, कन्वर्ट इट इनटू वेट फंडामेंटल. इज इट ओके? इसी तरह कोई पूछ सकते हैं वॉल्यूम परसेंटेज, वॉल्यूम परसेंटेज हम लोगों के सिलेबस में नहीं है, बट स्टिल इफ यू वांट टू नो इट विल बी बेटर फॉर योर कॉन्सेप्ट. ठीक है, आइए एक वॉल्यूम परसेंटेज देखते हैं क्या है. हम एटलीस्ट आपको नॉलेज दे देते हैं कि कभी भी आप कॉम्पिटेटिव वगैरह में एंटर करेंगे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. ये भी क्या है, एक मेथड है क्या एक्सप्रेस करने का, कॉन्सेंट्रेशन. कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, सॉल्यूशन में कितना सॉल्यूट है. वेट के थ्रू अगर इस फंडामेंटल को फाइंड कर रहे तो मास परसेंटेज बोलते हैं, वॉल्यूम के थ्रू फाइंड कर रहे तो वॉल्यूम परसेंटेज बोलते हैं, मोल के थ्रू फाइंड करते हैं तो मोल फ्रैक्शन बोलते हैं. ठीक है, मोलैलिटी है आगे, मोलैरिटी है, नॉर्मेलिटी है, दीज आर ऑल द फंडामेंटल टू फाइंड अ कॉन्सेंट्रेशन. डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूला एंड डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक हैज बीन यूज्ड. व्हाट इज वॉल्यूम परसेंटेज, सिंपल, किसका वॉल्यूम परसेंटेज चाहिए. ठीक है, वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ सॉल्यूट, वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ सॉल्यूट दैट मीन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट बाय वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100, और यू कैन राइट लाइक दिस आल्सो, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट बाय वॉल्यूम ऑफ
सॉल्वेंट इन टू 100, बस इज इट ओके। कभी कोई क्वेश्चन आ गया इसका इतना ml, इसका इतना ml, आप कर सकते हो, इट्स अ वेरी सिंपल थिंग। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट एंटर करेंगे मोल फ्रैक्शन में, इट इज ओके। नो, वी हैव डन द नंबर वन, अब नंबर टू में आ रहे हैं। ठीक है, हम लोग क्या कर रहे हैं, एक्सप्रेसिंग कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूशन। नेक्स्ट वन इज मोल फ्रैक्शन, बहुत सिंपल चीज है, वी हैव डन इन क्लास 11 ऑल्सो, बट स्टिल इफ यू आर डूइंग दिस चैप्टर विल डू अगेन। वॉट इज मोल फ्रैक्शन, वॉट यू मीन बाई फ्रैक्शन? गिवन बाई टोटल इन टू 100 इज परसेंटेज, गिवन बाई टोटल इज नोन एज फ्रैक्शन, वेट ऑफ सॉल्यूट बाई वेट ऑफ सॉल्यूशन इज नोन एज मास फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट। अगर 100 से आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो क्या होगा मास परसेंटेज, सुनिए अच्छे से। ठीक है, स्क्रीन में कुछ लिख नहीं रहे हैं, इसको सुनिए। मास फ्रैक्शन क्या हुआ, गिवन मास बाई टोटल मास। वॉल्यूम फ्रैक्शन क्या हुआ, गिवन वॉल्यूम बाई टोटल वॉल्यूम। मोल फ्रैक्शन क्या हुआ, गिवन मोल बाई टोटल मोल। ठीक है, क्या डेफिनेशन है मोल फ्रैक्शन का, इट इज अ रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ वन कंपोनेंट टू द टोटल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सब्सटेंसेस इन द सॉल्यूशन। व्हाट एक्चुअली दिस इज, रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ मोल ऑफ वन कंपोनेंट टू द टोटल नंबर ऑफ मोल ऑफ द सब्सटेंस। लेट्स अस कंसीडर वन वेसल और कंटेनर, लेट अस कंसीडर इट हैज टू कंपोनेंट ए एंड बी, ए एंड बी, देन व्हाट विल बी द मोल फ्रैक्शन डेजिग्नेटेड बाय स्मॉल एक्स, देन व्हाट विल बी द मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, नंबर ऑफ मोल ऑफ ए बाय टोटल मोल। व्हाट इज द मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, नंबर ऑफ मोल ऑफ बी बाय टोटल मोल। दैट व्हाट दे वांट टू से, इट इज अ रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वन कंपोनेंट टू द टोटल नंबर ऑफ मोल ऑफ द सब्सटेंस। Always remember one thing, sum of the mole fraction of component should always equal to 1. If you want to know, you can check this fundamental. What is XA? This one. What is XB? If you take the LCM and if you solve it, it will be 1. That means from now onwards, we will remember that sum of the mole fraction should always equal to 1. Sum of the mole fraction should always equal to 1. If you know the mole fraction of one component, you are able to find the mole fraction of other component. Okay, this is example. Let us consider A. You have a queries. If it is more than one component, how many component you want to consider? 4. Okay, A, B. बहुत बड़ा हो जाएगा, क्या बोल रहे हैं? Let it be. ठीक है? What is the mole fraction of A? Number of mole of A by टोटल मोल, इज इट ओके? इट विल बेटर इफ यू कंसिडर समेशन ऑफ एन, दैट विल बी एन ए प्लस एन बी प्लस एन सी प्लस एन डी, द टोटल मोल, और यू कैन सिंपली राइट एन ऑल्सो, राइट एन। सो वॉट इज द मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, एन ए बाई एन, इज इट ओके? What will be the mole fraction of C? NC by N. What will be the mole fraction of D? ND by N. Is it okay? If we add all, then it will be NA by N, NB by N, NC by N, ND by N. If you take the LCM, it will be NA plus NB plus NC plus ND by N. N is also this thing. You can apply this fundamental over here. So, its answer will be 1. Whether it is a 2 component or whether it is a million component, if you add the mole fraction, it will always equal to 1. We know the maximum limit of fraction is 1 and maximum limit of percentage is 100. Is it okay?
Now, put some logic over here. Now we are going to do the sum. In our boards, they will basically use two components. If they want to give some tough question, they will apply three components. It's not more than that. Let us take some logic. What will be the mole fraction of solute? Number of mole of solute by number of mole of solute plus solvent. Or in a simple manner, you can write number of mole of solute by number of mole of solution. Is it okay? If you apply the fundamental, what is number of mole? Weight by molecular weight. Kya hai number of mole? Theek hai na? We have done in class 10 also. Weight of solute by molecular weight of solute. What is number of mole of solvent? Weight of solvent by molecular weight of solvent. Is it okay? Aap bolte nahi, hum ye formula apply karenge. Okay. Weight of solute by molecular weight of solute. Weight of solution by molecular weight of solution. Are you getting my point? What is mole fraction? The thing, number of mole by total mole. ठीक है, नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला क्या है? वेट बाय मॉलिक्यूलर वेट. हम लोग एक दो सम्स करेंगे, आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा. व्हाट वी आर गोइंग टू डू, इज इट ओके? लेट अस टेक वन क्वेश्चन. दिस इज एक्चुअली इन आईएससी 2011. अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. 46 ग्राम्स ऑफ इथाइल अल्कोहल इज dissolved in 18 gram of water. Calculate the mole fraction of ethyl alcohol. What we have to find over here? We have to find a mole fraction of ethyl alcohol. What is the mole fraction? Fraction is nothing. Something by total is known as fraction. Fraction maximum limit is 1. Percentage maximum limit is 100. If you want to know the mole fraction of ethyl alcohol, that means we have to find the number of mole of ethyl alcohol as well as we have to find the total component present over there. So, what will the mole fraction of ethyl alcohol? Number of mole of ethyl alcohol by total mole. How many component are there? Ethyl alcohol and water. That mean number of mole of ethyl alcohol by number of mole of H2O. Let us consider if there one more component was present over there, then what we will do? This fundamental which we have already discussed earlier. So now number of mole is given over there? No, it is expressed in weight. That means we have to understand the relation between number of mole and weight. We have already done in mole concept in class 10. What is number of moles of any component? Number of moles is weight by molecular weight. If we want to find the number of mole of ethyl alcohol, that means we have to find the weight of ethyl alcohol and molecular weight of ethyl alcohol. This will be the same, weight of ethyl alcohol by molecular weight of ethyl alcohol. This will be weight of H2O by molecular weight of H2O. What weight given over there? 56. What is the molecular weight of ethyl alcohol? We all know, 46. What is again, this will remain same, sorry. What will the weight of water according to question? 18, and molecular weight is 18. Okay, so simple calculation. This is 1 plus 1, that mean half, that mean 0.5. if question has been extended and they want to know the mole fraction of water, what we need to do? What will be the mole fraction of water? Number of mole of water by total mole. Or in a simple manner, we know that mole fraction of two component is always equal to 1. We have already discussed this thing, no need to derive again. What is the mole fraction of ethyl alcohol? This. We need to know the mole fraction of water. So what will be the answer?
1 minus 0.5. Always remember one thing. If you know the mole fraction of one component, don't do the big calculation. Just use this fundamental and do the question. Okay? Copy it. Now, question number 2 related to mole fraction. A solution used to be in hand lotion is prepared by mixing 90 gram of water, 9.2 gram of ethyl alcohol and 18.4 gram of glycerol. Calculate the mole fraction of glycerol. So what we have to find? We have to find a mole fraction of glycerol. That means before that we have to find a number of mole of each component. So what will be the number of mole of water? Weight by molecular weight. What is the number of mole of ethyl alcohol? Given weight by molecular weight. What is the number of mole of glycerol? Weight by molecular weight. What will be the molecular weight? What will be the molecular weight of glycerol? 92. Is it okay? So calculate it. Kya aayega ye aapka? 18 by 5. Ye kya aayega aapka? 0.2 moles. And this calculation will be also 0.2 moles. So what will be the mole fraction of glycerol? Number of mole of glycerol by total mole. क्या है? अब वैल्यू पुट कर लो. 0.2 by 5 plus 0.2 plus 0.2. आंसर इज 0.04. दिस इज द फंडामेंटल ऑफ मोल फ्रैक्शन. आ रहा समझ में मोल फ्रैक्शन का कंसेप्ट क्या है आपका? ठीक है, लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल. क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 3. A solution contains 25% water ethanol and 50% acetic acid by mass. Calculate the mole fraction of each component. क्या फाइंड करने बोले? मोल फ्रैक्शन ऑफ ईच कंपोनेंट. मतलब ईच कंपोनेंट क्या? वाटर इथेनॉल एंड एसिटिक एसिड. वाटर इथेनॉल एंड एसिटिक एसिड. दिस इज गिवन इन परसेंटेज. सो क्या लिखा है? 25% दिस बाय मास. सो वी विल कन्वर्ट इनटू टू वेट. व्हाट विल बी द वेट ऑफ H2O? 25% विल बी कन्वर्टेड इनटू 25 ग्राम ethanol. Why we are converted in gram? Because in question you can check a solution contain this much acid by mass. 25 gram and weight of acetic acid 50 gram. Now first find the number of mole of H2O. 25 by 18, number of mole of ethyl alcohol, weight by molecular weight 46, number of mole of acetic acid 50 by 60. Now we have to find the mole fraction of each component. What will the mole fraction of H2O? Number of mole of H2O by total mole. Care water 25 by 18 plus 25 by 46 plus
50 by 60। आप पूरा इसको कैलकुलेट करो, मेरा कैलकुलेट किया हुआ, इट विल बी 0.503। ओके, नाउ यू फाइंड द मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल। नंबर ऑफ मोल ऑफ इथाइल अल्कोहल बाय टोटल मोल, क्या आ जाएगा ये आपका कैलकुलेट, 0.196। ठीक है, आप बोलोगे अब हम फाइंड करेंगे आपका मोल फ्रैक्शन ऑफ एसिटिक एसिड, नो नीड टू कैलकुलेट, है ना। हाँ गुड, वन से माइनस कर लेंगे, वन माइनस मोल फ्रैक्शन ऑफ H2O माइनस मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल, बिकॉज वी नो सम ऑफ द मोल फ्रैक्शन इज इक्वल टू वन, दो मालूम है तो इस तरफ कर दे रहे हैं, क्या होगा 1-0.503 -0.19। आप बोलते नहीं मुझे समझ में नहीं आ रहा, यूज द मोनोटोनस फंडामेंटल, आंसर क्या है आपका 0.301। इज इट ओके, क्लियर एकदम। एक और सम्स करते हैं मोल फ्रैक्शन का, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पॉज करके कॉपी कर लीजिएगा। दिस विल बी क्वेश्चन नंबर 4। क्या क्वेश्चन नंबर 4, कैलकुलेट द मोल फ्रैक्शन ऑफ रेक्टिफाइड स्पिरिट, 95% बाई मास, कैलकुलेट अ मोल फ्रैक्शन ऑफ रेक्टिफाइड स्पिरिट। क्या है रेक्टिफाइड स्पिरिट, 95% इथाइल अल्कोहल बाय मास। हु हैव डन द अल्कोहल दे नो व्हाट इज रेक्टिफाइड स्पिरिट, इफ यू हैव नॉट डन जस्ट रिमेंबर व्हाट इज रेक्टिफाइड स्पिरिट, 95% ऑफ इथाइल अल्कोहल। व्हाट वी हैव टू फाइंड, वी हैव टू फाइंड अ मोल फ्रैक्शन ऑफ रेक्टिफाइड स्पिरिट, दैट मीन वी हैव टू फाइंड अ मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल। व्हाट इज इथाइल अल्कोहल, 95% इथेनॉल। आप बोलोगे नहीं 95% इथेनॉल है, दैट मीन 5% इज वाटर इज देयर, सो वी हैव टू फाइंड अ मोल फ्रैक्शन ऑफ बोथ कंपोनेंट। ओके, what will be the mole fraction of ethyl alcohol, number of mole of ethyl alcohol by number of mole of H2O, kya 95% ethyl alcohol by mass, matlab 95 by 46, and water kya hoga 5 by 18, why 5, because remaining 5% water hai। aap isko calculate kar lo, ye kya value aa raha hai calculate karne se, 0.882 अल्हम्दुलिल्लाह। नो मोल फ्रैक्शन ऑफ H2O, नंबर ऑफ मोल ऑफ H2O क्या है 5 by 18, कैलकुलेटेड, वन से माइनस करके भी आप लिख सकते हैं, आराम से ना, ये निकालने की जरूरत ही नहीं था, वन से माइनस भी कर सकते थे। सो वेन एवर दे वॉन्ट टू नो द मोल फ्रैक्शन ऑफ रेक्टिफाइड स्पिरिट, बेटर टू राइट द मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल एज वेल एज वाटर, बिकॉज रेक्टिफाइड स्पिरिट इज नथिंग, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ 95% इथाइल अल्कोहल एंड 5% वाटर। ये कंसेप्ट आपका मोल फ्रैक्शन का, इज इट ओके, क्लियर है, थैंक यू। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू एक्सप्रेसिंग द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन, वी हैव ऑलरेडी डन द different different way of expressing the concentration, mass percentage, volume percentage, mole fraction, now we will do the molality, theek hai, third one hai, what is molality, designated with a small m, molality kya hai, small m se hota hai, what is molality, it is the number of mole of solid dissolved in 1000 gram of solvent, it is the
number of moles of solute dissolved in 1000 gram of the 1000 gram of the solvent. 1000 gram mean 1 kg, 1 kilogram also. क्या है ये? What is this? Nothing. This is the, it is the number of mole of solute dissolved in 1000 gram of solvent is known as molality, and the solution is known as मोलल सॉल्यूशन. क्या बोलेंगे? मोलल सॉल्यूशन. इज इट ओके? व्हाट इज मोलालिटी? हम लोग आएंगे डेफिनेशन में, मगर मोलालिटी का पहले हम लोग फॉर्मूला एक डायरेक्ट आप देखिए और बेटर होगा समझना. व्हाट इज मोलालिटी? वेट ऑफ सॉल्यूट बाय मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट इन 2000 बाय वेट ऑफ सॉल्वेंट. वेट ऑफ सॉल्वेंट, ये आपका मोलालिटी है. आप बोलते हैं नहीं, मोलालिटी एक और वे से एक्सप्रेस कर सकते हैं. दिस इज व्हाट, नंबर ऑफ मोल ऑफ, सॉरी दिस इज एक्चुअली व्हाट, नंबर ऑफ मोल ऑफ सॉल्यूट इन 2000 बाय वेट ऑफ सॉल्वेंट. एकदम सिंपल है ये फॉर्मूला, आप गोल्डन याद रखो. जितना मोलालिटी का सम आता है सब आपसे हो जाएगा. ये फॉर्मूला आपको एकदम ब्रेन में अच्छे से रखना होगा. अब देखो उसके बाद बहुत सिंपल हो जाएगा. मैं आपको एकदम एक सिंपल क्वेश्चन दिखाता हूं. व्हाट इज मोलालिटी? नंबर ऑफ मोल ऑफ सॉलिड डिसॉल्व इन 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट. 1000 ग्राम पानी में अगर किसी भी चीज का आप नंबर ऑफ मोल, मतलब किसी भी सॉल्यूट का नंबर ऑफ मोल फाइंड करते हैं, तो उसका एक और नाम क्या है? मोलालिटी. आप मोलालिटी भी देख सकते हैं. हम लोग मोलालिटी किए थे वॉल्यूमेट्रिक में. मोलालिटी क्या था? 1000 ml ऑफ सॉल्यूशन था. यहां क्या है? 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट. लेट अस कंसीडर वन क्वेश्चन, इट इज बेटर टू एक्सप्लेन. क्वेश्चन वन, कैलकुलेट द मोलालिटी ऑफ पोटेशियम कार्बोनेट सॉल्यूशन which is formed by dissolving 2.5 grams of it in 1 liter solution. Density of solution, (8.5 gram per mL). क्या क्वेश्चन है? कैलकुलेट द मोलालिटी ऑफ पोटेशियम कार्बोनेट विच इज फॉर्म बाय डिजॉल्विंग 2.5 ग्राम ऑफ इट इन 1 लीटर सॉल्यूशन. मोलालिटी के लिए मुझे क्या चाहिए? वेट ऑफ सॉल्यूट. वेट ऑफ सॉल्यूट ने यहां पर सॉल्यूट क्या है? पोटेशियम कार्बोनेट is formed by dissolving 2.5 gram of it. Potassium carbonate is given 2.5 gram. Volume of solution is given 1 liter mean 1000 ml. ठीक है? Density of solution 0.85 gram per ml. If we want to know the weight of solution, यहां लिखते हैं, इट विल बी बेटर. इफ यू वांट टू नो द वेट ऑफ सॉल्यूशन, व्हाट इट विल बी? वॉल्यूम इनटू डेंसिटी. वॉल्यूम कितना है? 1000. डेंसिटी कितना है? 0.85. क्या बन गया? 850 ग्राम. क्लियर है? वेट ऑफ सॉलिड मिल गया, मॉलिक्यूलर वेट हम लोगों को मालूम है. वेट ऑफ सॉल्वेंट नहीं, वेट ऑफ सॉल्वेंट वी हैव टू फाइंड. व्हाट विल बी द वेट ऑफ सॉल्वेंट? वेट ऑफ सॉल्यूशन माइनस वेट ऑफ
सॉल्यूट वेट ऑफ सॉल्यूशन क्या है 850, वेट ऑफ सॉल्यूट क्या है 0.25, क्या आ गया 847.5 ग्राम। नाउ कैन वी फाइंड द मोलालिटी, व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ मोलालिटी, वेट ऑफ सॉल्यूट बाय मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट इन 2000 बाय वेट ऑफ सॉल्वेंट, व्हाट इज द वेट ऑफ सॉल्यूट 2.5 ग्राम, व्हाट इज द मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट पोटेशियम कार्बोनेट कैलकुलेट कर लीजिएगा इट विल बी 138,000 बाय व्हाट इज द वेट ऑफ सॉल्वेंट 847.5, आंसर इज 0.002 मोलालिटी। अब बगल में ऐसे सिंबल भी दे सकते हैं या कोई प्रॉब्लम नहीं, क्लियर है। व्हेनेवर दे वांट टू नो द मोलालिटी, देखिए मोलालिटी का दो तीन कंसेप्ट है, हम पहला कंसेप्ट में आ रहे हैं, कभी भी कोई मोलालिटी में अगर फाइंड करने बोलता है पहला फॉर्मूला ये, अगर ये फॉर्मूला का डेटा आपको यहाँ से स्ट्रैक करना होगा, कैसे स्ट्रैक करना होगा वो आप देख सकते हैं, एक और क्वेश्चन करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। दिस इज एनसीईआरटी क्वेश्चन एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 2 जो मैक्सिमम स्कूल में आता है। क्या है क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 आप कॉपी कर सकते हैं साथ में, नैलोरफिन C19H21NO3 सिमिलर टू मॉर्फिन is used to copy कर लीजिए combat withdrawal symptoms in narcotic users, dose of 0.5 generally given is 1.5 milligram. Calculate the mass of 1.5 into 10 to the power minus 3 molarity aqueous solution required for the above dose, required for the above dose, what they want to know। अब क्वेश्चन एक बार अच्छे से रीड कीजिए, क्या लिखा है, नैलोरफिन सिमिलर टू द मॉर्फिन इज यूज टू कॉम्बैट द, क्या है, ठीक है कुछ फाइंड करने के लिए बोला जा रहा है, डोज ऑफ नैलोरफिन गिवन, कैलकुलेट द मास ऑफ 1.5 इनटू 10 टू पावर माइनस 3 मोलालिटी एक्वस सॉल्यूशन रिक्वायर्ड फॉर द अबव डोज। आप अगर सही से देखोगे तो क्या क्या डेटा यहां पर आपका प्रोवाइड किया गया है, ठीक है, क्या दिया है, नैलोरफिन सिमिलर टू मॉर्फिन यूज टू कॉम्बैट विड्रॉल सिम्टम इन नार्कोटिक यूजर, डोज ऑफ नैलोरफिन जनरली गिवन इज, ठीक है, कैलकुलेट द मास ऑफ एक्वा सॉल्यूशन रिक्वायर्ड फॉर द अबव डोज, इसका मतलब नैलोरफिन क्या है आपका सल्यूट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये मैक्सिमम स्कूल में देखने को मिलता है, बहुत बार कॉम्पिटेटिव में भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, वेट ऑफ नैलोरफिन क्या है 1.5 मिलीग्राम, हम लोग सभी चीज ग्राम में करते हैं सो कन्वर्ट कर लीजिए, अच्छी बात है, 1.5 किससे डिवाइड करेंगे 1000 से, मतलब 10 टू द पावर माइनस 3 क्या आ गया, ये ग्राम में आ गया आपका। अब क्या है, व्हाट इज गिवन ओवर देयर मोलालिटी 1.5 इंटू 10 टू द पावर माइनस 3, क्या फाइंड करना है, ओ मास ऑफ एक्वा सॉल्यूशन, मास ऑफ सॉल्यूशन, तो मास ऑफ सॉल्यूशन के लिए आपको क्या फाइंड करना होगा, वेट ऑफ
nalorphine plus weight of H2O, ये वेट ऑफ H2O तो हम लोगों को नहीं मालूम है, मोलालिटी दिया है। आइए देखते हैं हम लोग क्या कर सकते हैं। मोलालिटी क्या होता है, वेट ऑफ सॉल्यूट, यहाँ पर सॉल्यूट क्या है नैलोरफिन, बाय मॉलिकुलर वेट ऑफ नैलोरफिन इंटू 1000 बाय वेट ऑफ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट यहाँ पर क्या है वाटर, आप बोलेगा कहीं तो वाटर नहीं दिया, एक्वा सॉल्यूशन, एक्वा सॉल्यूशन क्या पानी में मिला हुआ सॉल्यूशन H2O, क्या गिवन है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मोलालिटी 1.5 इंटू 10 टू द पावर माइनस 3, व्हाट इज द वेट ऑफ नैलोरफिन 1.5 इंटू 10 टू द पावर माइनस 3, व्हाट इज द वेट ऑफ नैलोरफिन C19 H21 को 19 इंटू 12 1 इंटू 21 प्लस 14 प्लस 16 इंटू 3, आप पूरा कैलकुलेट कीजिएगा, मुझे याद है इट इज 312,000। व्हाट इज द वेट ऑफ H2O, कैलकुलेट करके निकालिए वेट ऑफ H2O क्या है, व्हाट विल बी द वेट ऑफ H2O, क्या आएगा, कैंसिल, वेट ऑफ H2O विल बी 312 बाय 1,000.312 grams, ठीक है। अब आपको क्या चाहिए, अब आपको टोटल वेट चाहिए इसका, कि क्या है टोटल वेट, ठीक है ना, ये क्या था ग्राम में था, दिस इज यही आ रहा है ना, एक बार देखते हैं 312 बाई 1000, ये क्या होगा डिवाइड बाई 1000, हाँ ठीक है ना, व्हाट इज द वेट ऑफ सॉल्यूशन, क्या है वेट ऑफ सॉल्यूशन, कैलकुलेट मास रिक्वायर्ड फॉर द अबव डोज, वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना आ रहा है आपका 0.312 एंड वेट ऑफ सॉल्यूट कितना है 1.5 इंटू 10 टू द पावर माइनस 3, क्या आ रहा है कैलकुलेट करके चेक, नो वी हैव टू फाइंड, आई वॉन्ट टू अपोलोजाइज फॉर दिस थिंग, एक्सट्रीमली सॉरी, वेट ऑफ H2O ऑफ जो आप यहाँ लोगे तो ये 1000 बाई दिस होगा, आई हैव रिटन रिवर्स, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दिस थिंग, ठीक है आप यहाँ देख लो अभी समझ में आ जाएगा, ये दिस इज द मैथमेटिकल एरर नॉट केमिस्ट्री, वेट ऑफ H2O आप यहाँ लोगे तो ये क्या होगा 1000 बाई 312, आई हैव डन द रिवर्स वन, 1000 बाई 312 कितना होगा आपका, Now we have to find a weight of solution or mass of solution. What is the weight of solution or mass of solution? Weight of H2O plus weight of nalorphin. Weight of H2O kya hai? 3.205 and nalorphin kya hai? 1.5 into 10 to the power minus 3. That means we will do the plus 0.0015. So answer will be 3.206 and in many book it will be written as 3.21 grams, it is similar thing, is it okay, extremely sorry for this calculation, I have mistaken this, clear, this is the actual fundamental of molality, ठीक है, molality का और भी इस type का sums है, we have to understand that thing, what is actually molality, आइए एक और sums लेते हैं, अब सब important है, molality बहुत आता है boards में, सभी में, आप 11 में ही या 12 में, 11 में भी ये सब क्वेश्चन है आपका, ठीक है, 11 में ही बहुत टीचर लोग देते हैं क्योंकि 11 में इतना डेप्थ में नहीं है, वो क्वेश्चन किस में देते हैं, डेप्थ में देते हैं, लेट अस कंसीडर क्वेश्चन नंबर 3, क्या क्वेश्चन है, इफ द नो दिस इज द नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन, वेरी फ्रिक्वेंट in school and in boards also, if the molality of an aqueous cane sugar is 0.445, what is the mole fraction of cane sugar, always remember one thing, very important logic, theek hai, ye main yahi pe bata raha hu, sums baad mein solve karunga, pehle ek important logic, always remember one thing, mole fraction of
solute is molality, molality plus 1000 by weight of molecular weight of solvent. आप बोलते हैं molecular weight of solvent of water होता है. If solvent is H2O, then this formula will become mole fraction of solute is equal to molality, molality plus 55.55. And if solvent is not water, we have to write the molecular weight of that solvent. Are you getting my point? Wherever the mole fraction and molality sums come together, we have to remember one formula. Aap bolega, sir, mole fraction of solvent kaise hoga? You have to find a solute, then you will able to find a solvent because we will minus it from one. Clear? ये कंसेप्ट आपको दिमाग में रखना होगा. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. नाउ वी आर गोइंग टू डू द सम्स. व्हाट इज गिवन? मोलैलिटी 0.445. व्हाट वी हैव टू फाइंड अ मोल फ्रैक्शन ऑफ केन शुगर. एक्वा सॉल्यूशन मतलब वाटर यूज हो रहा है, मतलब क्या होगा? M+ 55.55. कैसे आया, कहां से डेराइव हुआ, ये सब आपको बोर्ड्स में समझ के कोई फायदा नहीं है. आप डायरेक्ट इसको याद रखो, ठीक है? एक मार्क्स का आता है, बहुत मैक्सिमम दो मार्क्स. मोलैलिटी का क्या है आपका, यहां पर क्या दिया है? 0.4. स्टूमली सॉरी, एक फोर मेरा कम है यहां पे. 4445 क्या होगा ये? 4445 बाई 4445 प्लस 55.55 क्या आ जाएगा? आप इसको कैलकुलेट कर लो, आंसर विल बी 0.0079. आपको चाहिए मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर, आप वन से माइनस कर सकते हो. आप दिमाग में रखना, कभी भी मोल फ्रैक्शन ऑफ मोलैलिटी का सम्स आता है तो आप हमेशा इस फॉर्मूला को दिमाग में रखना. अगर वाटर है तो डायरेक्ट आप ये लिख सकते हो, वाटर नहीं है तो आप इस तरह लिख सकते हो. मान लो बेंजीन है तो मॉलिकुलर वेट ऑफ बेंजीन देंगे सॉल्वेंट में, इफ सॉल्वेंट यूज ओवर देयर अदर देन वाटर. एक और क्वेश्चन में आते हैं सिमिलर. कैलकुलेट द मोल फ्रैक्शन ऑफ एन अननोन सॉल्यूट इन 2.0 मोलैलिटी. यार राइट, 2 molality aqueous solution. 2 molality, it's better to write like this. 2 molality. Is it okay? क्या relation है mole fraction and molality में? Calculate the mole fraction of unknown solute. Okay, mole fraction of unknown solute. किससे relate है? Molality से. क्या होगा? Molality. मोलैलिटी प्लस एक्वा सॉल्यूशन मतलब वाटर है. आपके बोर्ड्स में वाटर ही देंगे, कॉम्पिटेटिव में चेंज करते हैं, ठीक है? यू नो द मोल फ्रैक्शन ऑफ अननोन सॉल्यूट? नो. मोलैलिटी 2 55.55. कैलकुलेट कीजिए क्या आ रहा है आपका, 0.0347. इज इट ओके? Any problem regarding this? It is very simple. You don't have to worry about this fundamental. ये सब बहुत simple है. Clear एकदम? ठीक. कुछ और भी sums कर सकते हैं हम लोग. Final sums. Molality को molarity के साथ mix करके किया जाता है, वो भी आप कर सकते हो, ठीक है? If you know the molarity, you can do the molality and molarity mix sums. Clear है? Molarity और molality mix sums आप कर सकते हो, ठीक है? Have you done the volumetric? Okay, then no need to worry. Take one sums, very simple. Number 5. Now, what is number of, what is molality? Number of mole. Number of moles in 1 liter solution.
is molarity, that is 4.27 mole. If you want to find weight of H2SO4 in 1 liter solution, तो ये क्या होगा, मॉलिकुलर वेट ऑफ H2SO4 इज इक्वल टू 4.27, दैट इज मोलारिटी, दैट इज मोलारिटी. तो वेट ऑफ H2SO4 इन 1 लीटर सॉल्यूशन विल बी 4.27 इनटू मॉलिकुलर वेट ऑफ दिस, दैट इज 98. आप कैलकुलेट कर लो क्या आ जाएगा, 418.46 ग्राम्स. क्लियर क्लियर, दिस इज द वेट ऑफ H2SO4 इन 1 लीटर सॉल्यूशन. दस ठीक है, ये क्या दिया है, डेंसिटी किसका है आपका, 10 का. अब आते हैं वेट ऑफ वन लीटर सॉल्यूशन क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ क्या होगा, वॉल्यूम कितना, 1 लीटर वॉल्यूम इनटू डेंसिटी. वॉल्यूम क्या होगा, 1000 ml, डेंसिटी कितना है, 1.25 ग्राम्स. कितना आ जाएगा, 1250 ग्राम्स. मुझे क्या फाइंड करना है, मेरा मोटिव क्या है, हम क्या फाइंड करने जा रहे हैं, मुझे मोलालिटी फाइंड करना है. अगर मोल फ्रैक्शन के साथ है तो रिलेशन मालूम है, अदर चीज है तो क्या है, वेट ऑफ सॉल्यूट, मॉलिकुलर वेट ऑफ सॉल्यूट इन 2000 बाय वेट ऑफ सॉल्वेंट, दैट इज H2O. क्या निकल गया, वेट ऑफ सॉल्यूट निकल गया, मॉलिकुलर वेट मालूम है, वेट ऑफ सॉल्वेंट निकाल दिया, क्या है, वेट ऑफ सॉल्यूशन है. तो वेट ऑफ सॉल्वेंट क्या होगा, वेट ऑफ सॉल्यूशन माइनस वेट ऑफ H2SO4. वेट ऑफ सॉल्यूशन क्या है, 1250 माइनस 418.46, ये आपका क्या देगा, सॉल्वेंट देगा. क्या वैल्यू आ रहा है आपका, कैलकुलेट करके आप देखो, 831.54 ग्राम्स. अब आप यहाँ पर प्लेस कर लो, सो सिंपल, वेट ऑफ H2SO4 418.46, ठीक है, मॉलिकुलर वेट 98 इन 2000 बाय वेट ऑफ सॉल्वेंट 831.54. ठीक है, आंसर आप देख सकते हो, मेरे ख्याल से 5 कैलकुलेट करो तो 5.135 होना चाहिए, फिर भी एक बार हम कैलकुलेट कर ले रहे हैं. कैलकुलेटेड 5.135 मोलैरिटी, इज इट ओके. कभी भी कोई भी सम हो, मोलैरिटी नॉर्मेलिटी रिलेटेड किसी भी चीज़ का, मोलैरिटी तो हम लोग जानते हैं क्या है, वी हैव ऑलरेडी डन इन माइक्रो डिटेल व्हाट इज मोलैरिटी, दैट इज वॉल्यूमेट्रिक वन. ठीक है, ये जो सॉल्यूशंस का जो स्टार्टिंग का पार्ट है, वी कैन से दैट दिस इज वॉल्यूमेट्रिक टू. ठीक है, ये भी तो एक वॉल्यूमेट्रिक का पार्ट है जहाँ पे हम कॉन्सेंट्रेशन ये कर रहे हैं. सो वी हैव डन द फर्स्ट पार्ट, ओके, दैट इज नोन एज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशंस, इज इट ओके, क्लियर है. अब हम लोग नेक्स्ट किस में जाएंगे, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज में. थैंक यू.